પાઠ સ્વાધ્યાય ના પ્રશ્નોના અભ્યાસના પ્રશ્નો લેવાના પ્રશ્ન ક્રમ એક નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર દીજીએ સવાલ નંબર એક દેવેન્દ્ર ને પરીક્ષા હોને કે ભિખારી કી મદદ કી दोनों जवाब भिखारी के पाँव में गहरी चोट लगी थी उसमें से खून बह रहा था उसे अस्पताल पहुँचाना जरूरी था देवेंद्र के लिए मानव की सेवा सबसे पहला कर्तव्य था इंसान की सेवा ही उसकी दृष्टि में सबसे बड़ा धर्म था इसलिए परीक्षा होने के बावजूद उसने भिखारी की मदद की सवाल नंबर बी प्रधान अध्यापक ने देवेंद्र के पिता को बधाई क्यों दी जवाब देवेंद्र मेधावी विद्यार्थी था स्कूल की परीक्षा में उसका पास होना निश्चित था इसके साथ ही उसने बूढ़े भिखारी की सहायता की थी अपनी परीक्षा के बावजूद उसने उसे अस्पताल में भर्ती करवाया था इस तरह वह इंसानियत की परीक्षा में भी पास हो गया था सचमुच देवेंद्र एक होनहार सपूत था इसलिए प्रधान अध्यापक ने उसके पिता को बधाई दी सवाल नंबर त्र क्या देवेंद्र ने जो किया वह सही किया क्यों तो जवाब भिखारी के प्रति मानवता दिखाकर देवेंद्र ने बहुत सही काम किया था भिखारी अंधा बूढ़ा और अपाइस था घायल होने के बाद वह पूरी तरह असहाय हो गया था अगर देवेंद्र उसे अस्पताल में भर्ती न कराता तो पता नहीं उसकी क्या दशा होती इंसान की सेवा व्यक्ति का सबसे पहला कर्तव्य और सबसे बड़ा धर्म है देवेंद्र ने इसी कर्तव्य और धर्म का पालन किया था इसलिए उसने जो किया वह सही किया था प्रश्न क्रम बे आप स्कूल के मैदान में खेल रहे हैं और आपके साथी को पैर में मौज आ गई तो आप क्या करेंगे चर्चा कीजिए तो तुम्हारी रीते चर्चा नोध लिख सको छो मैं अरे रघु तू क्यों लंगड़ा रहा है रघु बोलता है खेलते खेलते मेरे पैर में मोच आ गई है मैं ठीक से चल नहीं सकता मैं ठहर, मैं ठहर स्कूल के प्राथमिक चिकित्सा केंद्र से आयोडेक्स लेकर हूँ मैंने आयोडेक्स का मलम रघु के मोच वाले स्थान पर लगाया कुछ देर बाद रघु यार तेरे इलाज ने तो कमाल कर दिया अब मैं ठीक से चल सकता हूँ અહિયા આપણે જે વાક્ય આપેલું છે સાચું છે કે ખોટું તે દર્શાવવાનું છે અને જો ખોટું હોય તો સુધારી ને નવું લખવાનું છે સવાલ નંબર એક મેરે પાસ એક બળી સંદુક તો આ ખોટું વાક્ય છે એટલે કે ગલત સાચું વાક્ય લખ્યું અહમદાબાદ અંબાજી કી ટિકિટ લી તો આ વાક્ય ખોટું છે સુધારીને લખ્યું મેં સે અંબાજી કા ટિકિટ લીયા સવાલ નંબર ત્રણ रावण के साथ युद्ध में राम का विजय हुआ तो आ वाक्य ખોટો છે સાચો વાક્ય આવશે રાવણ કે સાથ યુદ્ધ મે રામ કી વિજય હુઈ સવાલ નંબર 4 મેને પુસ્તક ખરીદી તો આ સાચો વાક્ય છે પાંચમો રમેશ કા સ્કૂલ વિશાલ હે તો આ ખોટો વાક્ય છે સાચો વાક્ય આવશે રમેશ કા સ્કૂલ વિશાલ હે सवाल नंबर छ आपकी आवाज मधुर है आ सच वाक्य है सातमु रोहन को क्रिकेट खेलने में बड़ी मजा आती है तो आ एक खोटू वाक्य है साचु वाक्य आवशे रोहन को क्रिकेट खेलने में बड़ा मजा आता है सवाल नंबर आठ हमें पौष्टिक खुराक लेना चाहिए तो आ खोटू वाक्य है साचु आवशे हमें पौष्टिक खुराक लेनी चाहिए सवाल नंबर नौ मैंने एक सुंदर तस्वीर देखा तो आ वाक्य में साचु लखवा मैंने एक सुंदर तस्वीर देखी दसमु वाक्य आज भारी बरसात हुआ तो साचु वाक्य आज भारी बरसात हुई प्रश्न क्रम चार નિમ્ન લિખિત વાક્યો કા વચન પરિવર્તન કર કે વાક્ય લે તો આપણે તો જવાબ માં લખશું લડકા મેદાન મેળ રહ હે સવાલ નંબર બે આકાશ મેડ રહે હે વાક્ય આવશે आकाश में पक्षी उड़ रहा है मैंने आज एक व्यक्ति की मदद की मैंने आज कई व्यक्तियों की मदद की उद्यान में हरा भरा पेड़ है उद्यान में हरे भरे पेड़ है मेरी किताब वापस दीजिए मेरी किताबें वापस दीजिए हमें स्वादय प्रश्नोंखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए सवाल नंबर एक बूट पॉलिश वाले ने राहगीर से क्या कहा जवाब बूट पॉलिश वाले ने राहगीर से कहा कि मैं आपके जूते चमकाकर शानदार बना दूंगा मैं उन्हें आईना बना दूंगा उनमें अपनी शक्ल देख कर फिर आप पैसे दीजिए वे भी सिर्फ दो रुपये सवाल नंबर बे भिखारी के कटोरे में क्या क्या था जवाब भिखारी के कटोरे में कुछ पकौड़िया अमरूद, रोटी के टुकड़े और कुछ रेजगारी थी सवाल नंबर त्र देवेंद्र भिखारी को अस्पताल क्यों ले गया जवाब अंधे भिखारी को किसी ने साइकिल के टक्कर मार दी थी उसकी टांग में जख्म हो गया था वह सड़क के बीचों बीच पड़ा था उसे तुरंत इलाज की जरूरत थी इसलिए देवेंद्र भिखारी को अस्पताल ले गया सवाल नंबर चार देवेंद्र ने भिखारी के लिए क्या किया अंधा और बूढ़ा भिखारी राह के बीच पड़ा करा हो रहा था देवेंद्र ने उसे वहाँ से उठाकर फुटपाथ पर बिठाया जो रोटी बाहर गिर गई थी वह कटोरे में डाल दी सड़क पर उसके बिखर जाए पैसे भी कटोरे में डाल दिए भिखारी के पाव में लगे घाव से खून बह रहा था इसलिए देवेंद्र उसे सहारा देकर अस्पताल ले गया और वहाँ उसने भिखारी को भर्ती करा दिया नंबर प्रधान अध्यापक को बताया गया कि परीक्षा शुरू हो गई थी परंतु देवेंद्र नहीं आया था देवेंद्र मेधावी शास्त्र था वह उन विद्यार्थियों में था जो प्रथम श्रेणी में आते हैं उसके अभी तक न आने से प्रधान अध्यापक चिंतित हो उठे उन्हें लगा कि रास्ते में वह किसी दुर्घटना का शिकार न हो गया हो इसलिए स्थिति का पता लगाने के लिए उन्होंने देवेंद्र के घर फोन लगाया प्रश्न क्रम बे निम्नलिखित वाक्य कौन किसे कहता है लिखिए सवाल नंबर एक अंधा है क्या देखकर नहीं चलता मेरे कप टूट गए। आ वाक्य वाला एक बालक से कहता है। सवाल नंबर 2 जीते रहो बेटा भगवान तुम्हें अच्छे नंबर से उत्तीरण करे। आ वाक्य भिखारी विद्यार्थी देवेंद्र से कहता है। ये जो चलो बाबा तुम्हें अस्पताल तक पहुंचा दूं। वाक्य विद्यार्थी એટલે કે દેવેન્દ્ર અંધે બુઢે ભિખારી સે કહેતા હે સવાલ નંબર 4 સર પરીક્ષા શરૂ હો ગઈ ઓર દેવેન્દ્ર સે ના અભી તક અનુસ્મૃતિ મે હે એક અધ્યાપક પ્રધાન અધ્યાપક સે કહેતા હે સવાલ નંબર 5 ચબાસ તુમને યહ જાનતે હુએ ભી કી પરીક્ષા કા સમય હે અપના કર્તવ્ય નિભાયા આ વાક્ય પ્રધાન અધ્યાપક વિદ્યાર્થી દેવેન્દ્રને કહે છે સવાલ નંબર છ જૂતે ચમકા દુ શાનદાર કર દુંગા બુટ પોલીસ વાલા રાહગીર સે કહેતા હે પ્રશ્ન ક્રમ ત્રણ નિમ્નલિખિત પરિચ્છેદ કા માતૃભાષા મેં અનુવાદ કીજીએ અહીંયા જે પેરેગ્રાફ આપ્યો છે એનું ગુજરાતીમાં અનુવાદ કરવાનું છે સૌપ્રથમ આપણે વાંચન કરશું एक बार अवंती के देश में तीन व्यापारी आए राज दरबार में उन्होंने प्रार्थना की कि उनके प्रश्नों के उत्तर दिए जाए कोई भी दरबारी व्यापारियों के प्रश्नों के उत्तर नहीं दे सका यहाँ तक कि राजा भी उलझन में पड़ गए तब किसी ने कहा कि अवंती को बुलवाया जाए वही इनके प्रश्नों के उत्तर दे सकता है वे राजा ने अवंती को बुलाने की आज्ञा दी હાથ મેં લાઠી લીએ હોઈએ આપને ગધે પર સવાર અવંતી દરબાર મેં પહોંચ્યા હવે એનું ગુજરાતી અનુવાદ લખ્યું એક વખત અવંતીના દેશમાં ત્રણ વ્યાપારીઓ આવ્યા દર રાજ દરબારમાં તેમણે વિનંતી કરી કે તેમના પ્રશ્નોના જવાબ આપવામાં આવે કોઈ પણ દરબારી વેપારીઓના પ્રશ્નોના જવાબ આપી શક્યો નહીં એટલે સુધી કે રાજા પણ વિસામણમાં પડી ગયા ત્યારે કોઈએ કહ્યું કે અવંતીને બોલાવવામાં આવે તે જ એમના પ્રશ્નોના જવાબ આપી શકે છે રાજાએ અવંતીને બોલાવવાની આજ્ઞા કરી હાથમાં લાકડી લઈને પોતાના ગધેડા ઉપર બેસીને અવંતી દરબારમાં પહોંચ્યો આ વિડીયોની નિહાળવા બદલ આપનો ખૂબ ખૂબ આભાર અને ઓપન સ્ટડી પોઈન્ટ ચેનલ તરફથી વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો આભાર આવા બીજા વિડિયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ ओपन स्टडी पॉइंट अत्यारे ज करो